EN24 स्टील का यूज क्या है? सिंपल आंसर, ये एक निकेल क्रोमियम मोलिब्डेनम अलॉय स्टील है जिसमें स्ट्रेंथ और वियर रेजिस्टेंस दोनों टॉप क्लास होते हैं और इसी वजह से यूज होता है गियर शाफ्ट और हैवी ड्यूटी कंपोनेंट्स के अंदर। EN24 स्टील का कंपोजिशन होता है कार्बन 0.4%, निकेल 1.5%, क्रोमियम 1.25% और मोलिब्डेनम 0.25%। ये अलॉय मिलके बनता है एक मटेरियल जो टफ भी है और शॉक लोड रेजिस्टेंस भी है। स्ट्रेंथ और स्पेसिफिकेशन की बात करें तो हीट ट्रीटेड EN24 की टेंसाइल स्ट्रेंथ 850 से 11 न्यूटन पर mm² होती है और हार्डनेस 40 से 50 HRC तक पहुंच जाती है, यानी ये स्टील हाई टॉर्क और वाइब्रेशन लोड इजीली हैंडल करता है। गियर शाफ्ट, स्पिंडल्स, क्रैंक शाफ्ट के लिए परफेक्ट चॉइस है। EN24 का यूज होता है गियर शाफ्ट, ड्राइव शाफ्ट, पिनियन, स्पिंडल, क्रैंक शाफ्ट और डाई ब्लॉक में, जहां स्ट्रेंथ, एक्यूरेसी और लॉन्ग लाइफ सब चाहिए एक साथ। तो याद रखिए, EN24 हाई स्ट्रेंथ प्लस हाई टफनेस प्लस प्रिसीजन मशीन।